नाम वीआईपी है। मैं कॉमेडी करता हूँ। मैं 200 से अधिक आवाज निकालता हूँ, कई कलाकारों की आवाज निकालता हूँ। और तो और आज आपके चरणों में कुछ मैं कलाकारों को लाना चाहता हूँ, अगर आपकी इजाजत है। मैं बोला माँ कसम, मैं तो गुरु के दर्शन करके मैं गुरु जी के दर्शन किया, मैं बहुत खुश होकर एक माँ की बात करता हूँ। मैं यहाँ पर आ चुका हूँ गुरु जी के दर्शन, वो कमाल करता बाबा, सर मैं भी करना हूँ गुरु जी, आपके दर्शन करके आया हूँ, यहाँ पर आ चुका हूँ। सर की टेंशन लेने का नहीं, अरे गुरु जी बहुत अच्छे, बिल्कुल दर्शन करने का रहे। अरे भैया पूरा बिहार में कहीं नाम सुना है, गुरु जी का नाम सुना है, यहाँ पर आ गया। अरे भैया सब कुछ है, दौलत है, अच्छा लगता है गुरु जी आपके दर्शन। माँ कसम, मैं तो गन्ना चूसका, मैं तो दर्शन यहाँ पर आ चुका हूँ और दर्शन करने के आऊँ। मैं तो गुरु जी के चरणों में अपना ये करना चाहता हूँ। गुरु जी माँ कसम, मैं तो आपका दीवाना हो गया हूँ। गुरु जी के दर्शन हो गए। आओ, मैं छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा बच्चा हूँ। अच्छा ठीक है, तब और आपका प्यार बढ़ेगा। ठीक है, जाऊंगा, धन्यवाद। मेरी पत्नी और मेरी बेटी आपकी बहुत बड़ी भक्त है। पट्टा दे।